देखो जी भाइयों बहनों, वैसे तो ये आलू हर घर में बनता है और सब इसे अपने तरीके से अपने स्टाइल में बनाते हैं। और भाई इंडिया में ऐसा कोई घर नहीं होगा जहाँ आलू ना बने हर दिन। और भाई जी सेम यही हाल है हमारे घर का भी। और भाई रोज रात को डिस्कशन तो ऐसे बैठता है जैसे आज क्या ही बन जाएगा, और जब नतीजा देखो तो वही आलू। और भाई वही बेस्वाद आलू खा खा के हमारी शक्ल आलू जैसे हो गई है। मैंने कहा आज आलू की सब्जी तुम्हारा बेटा बनाएगा, तो फटाफट से कढ़ाई पे फेंक के मारे मैंने सारे मसाले और आलू, और बस 5 मिनट में रेडी कर दिया मैंने टेस्टी जीरा आलू। भैया इसकी खुशबू तो बहुत बढ़िया आ रही है, ये देखो गर्मा गर्म। चलो इसे चख के बताते। ओए बहुत टेस्टी। तुसी भी इसे बनाओ, खाओ, फॉलो तो सब्सक्राइब करके जाओ।